अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर कीटो फ्रेंड्स, आज ये चिकन डिश में रेडी हो रहा है। चिकन के चेस्ट पीसीज हैं, इनको मैंने मैरिनेट करके रखा था। और इसके साथ जो है ये आपको सब्ज़ी नज़र आ रही है, ये है लौकी। तो मैंने साथ में सब्ज़ी काट के भी स्टीम के लिए रख दी। दोनों चीज़ें एक साथ रेडी हो जाएंगी और टाइम भी बच जाएगा। और यहाँ देखें, आप इसको अच्छे से एक दफ़ा स्टर करें और फिर इसको स्टीम होने के लिए ढक दें इस तरह से। अभी टाइम है खाने में, और जो है मैंने अपना डिनर प्लेट इस तरह से रेडी करके रखी हुई है। इस तरह से आप एक काम के साथ सारे काम कर सकते हैं। और ये देखें, जो चिकन मैंने आपको आज सारा सेव करने का और टाइम बचाने का तरीका समझाया, और इधर मैं अपना साथ डिनर रेडी कर रही हूँ। तो इंशाल्लाह ताला आप भी जब बनाएंगे एंजॉय करेंगे। बनाएं और फॉलो करें। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।